Good morning, my dear student. In previous lecture, we have saw about make ice candy using an empty box. So, previous lecture में हमने matchbox से ice candy कैसे बनाई जाती है वो हमने देखा. Where we have saw what all material we required, such as empty matchbox, one, then colored craft paper, ice cream stick, glue, and various types of decorative materials. Then we have saw the steps to make or to prepare ice candy. The step were, you have to take an empty matchbox, then we have to paste different color paper strip, or you can place plain paper. Then we have paste ice cream stick at the back of the box, or we can put ice cream stick inside that matchbox. Then we have decorated ice candy using decorative material. So this all step we have followed to prepare a ice candy. So to know more about what we have studied in our previous lecture, to recap what we have learned in our previous lecture, now I will show you the video of our previous lecture. So just have a look on that video again. So I hope by watching that video again, you have revised what we have learned in our previous lecture. Now let's move further. In today's lecture, we are going to see the next topic of the do part, that is skill based activities. So aaj ke lecture mein hum do part ka next second topic dekhne wale hai, that is skill based activities, where we are going to see its first part, that is twister out of paper. So we are going to see the next part of skill based activity, that is twister out of paper. So student, are you ready to learn the new topic? Very good. So let us start with our new topic, that is skill based activity, where we will see its first part, that is twister out of paper. So I request all the students to open your EVS combined book, page number 81. So student, please open your EVS combined book, page number 81. So first we will read out what is been given in your EVS combined book. So pehle hum read out karenge jo jo aapke EVS ke combined book mein unhone ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है. आफ्टर दैट वी विल जस्ट सी वॉट ऑल मटेरियल्स एंड वॉट ऑल स्टेप दे हैव फॉलो टू प्रिपेयर ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर फ्रॉम योर कंबाइंड बुक. दैट वी विल सी फर्दर द वीडियो वेयर हाउ टू प्रिपेयर दैट ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर. सो फर्स्ट वी विल सी वॉट ऑल थिंग्स आर बीन गिवन इन योर ईवीएस कंबाइंड बुक. सो प्लीज ओपन योर ईवीएस कंबाइंड बुक पेज नंबर 81 and get ready. So let's start it. Now what is skill based activity? Skill based activity
का मतलब क्या है? स्किल यानी वेरियस टाइप्स ऑफ मोटो स्किल्स लाइक हाथ का स्किल, तो हम कैसे हाथ को यूज़ करके, फिंगर को यूज़ करके वो पेपर कैसे फोल्ड करते हैं, उसको हम स्किल्स बोलते हैं। जो भी हमारे अंदर छोटे मोटे स्किल्स है वो कैसे डेवलप करने, उसको हम स्किल्स कहते हैं। वो पेपर को कैसे पकड़ना है, सीजर को कैसे पकड़ के वो पेपर को काटना है, फिर स्केल को पकड़ के कैसे लाइन ड्रॉ करनी है। सो ये जो हम पकड़ते हैं, वो जो हम करते हैं, उसको ही हम हमारे स्किल्स कहते हैं। हमारी इससे ही हमारे स्किल्स डेवलप हो जाते हैं। सो दैट इज़ ऑल अबाउट स्किल। नाउ व्हाट इज बेस्ड? जो स्किल के ऊपर बेस्ड एक्टिविटीज है वो आज हम करने वाले हैं। सो ऑल दोस एक्टिविटीज विच आर बीन बेस्ड ऑन द स्किल्स वी आर गोइंग टू सी। देन एक्टिविटीज, एक्टिविटीज मीन्स वेरियस टाइप्स ऑफ थिंग्स दैट वी आर गोइंग टू डू बाय आवरसेल्फ। डू पार्ट में जो भी एक्टिविटीज हम खुद से करने वाले उसको हम एक्टिविटीज कहते हैं। लाइक कटिंग, देन स्टिकिंग, देन मेकिंग सम क्रिएटिव थिंग्स, देन डेकोरेटिंग इट। सो दिस ऑल थिंग्स आर एन पार्ट ऑफ एन एक्टिविटी। सो थ्रू ऑल दिस थिंग्स वी आर गोइंग टू डू एन एक्टिविटीज। सो दिस इज ऑल अबाउट स्किल बेस्ड एक्टिविटीज। नाउ द टॉपिक इज ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर। सो ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर मीन्स वॉट? सो यहाँ पे आपको एक क्राफ्ट पेपर लेना है, फिर वो क्राफ्ट पेपर को स्ट्रिप्स में कट करना है। सो यू हैव टू कट दैट क्राफ्ट पेपर इन अ स्ट्रिप्स। तो आपको अलग अलग क्राफ्ट पेपर लेके अलग अलग स्ट्रिप्स कट करने है। आपको 3 स्ट्रिप्स कट करने हैं। देन आफ्टर कटिंग दैट 3 स्ट्रिप्स, वो 3 स्ट्रिप्स कट करने के बाद आपको देखना कि वो तीनों स्ट्रिप एक ही साइज के होने चाहिए, एक छोटा एक बड़ा नहीं होना चाहिए। फिर वो तीनों स्ट्रिप अलग अलग कलर के कट करने के बाद आपको वो सबको तीनों स्ट्रिप को इक्वली फोल्ड करना है। इक्वली फोल्ड करने के बाद आपको वो स्ट्रिप को एक दूसरे के पेपर के बीच में जैसे वो स्टेप बताने वाले वैसे आपको डालना है। वो डालने के बाद आपको हर एक स्ट्रिप को खींचना है। खींचने के बाद आपको ट्विस्टर मिलेगा, फिर वो ट्विस्टर के अंदर आपको एक स्टिक को लगाना है। सो जो आपका ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर है वो रेडी हो जाएगा। यानी छोटा वाला पेपर फैन, ट्विस्टर का मतलब यानी पेपर फैन, जो पेपर रहेगा, पेपर का हमने बनाया हुआ फैन रहेगा, वो हमारा रेडी हो जाएगा। सो आपको ये प्रिपेयर करना है। पर जो आपके बुक में दिया है वो थोड़ा सा हार्ड है। सो इसके लिए, इसको इजी बनाने के लिए मैंने इजी वे भी आपको दिखाया हुआ है। आप या तो जो बुक में बताया हुआ है वो भी फॉलो कर सकते हो, या तो जो मैं बताने वाली हूँ वो भी फॉलो कर सकते हो। आपको जो तरीका अच्छा लगे वो आप फॉलो कर सकते हो, पर आपको हर एक स्टेप अच्छी तरीके से फॉलो करनी है। सो लेट अस सी वन बाय वन ईच स्टेप फ्रॉम योर EVS कंबाइन बुक। सो इन फर्स्ट स्टेप दे हैव टोल्ड टेक डिफरेंट कलर स्ट्रिप्स ऑफ योर चॉइस। हियर वी हैव टेकन येल्लो, ग्रीन एंड रेड। तो उन्होंने फर्स्ट स्टेप में क्या बताया हुआ है कि आपको कलर्स पेपर लेने हैं। कलर्स पेपर को आपको इक्वली स्ट्रिप में कट करने, फिर आपको 3 स्ट्रिप मिलेगी। 3 कलर के पेपर लेने के बाद 3 स्ट्रिप मिलेंगे, हर एक कलर का एक एक स्ट्रिप मिलेगा। जैसे उन्होंने येल्लो, ग्रीन और रेड कलर लिया है, तो आपको भी आपका जो पसंदीदा कलर है आपको वो लेना है और आपको उसका स्ट्रिप कट करना है। स्ट्रिप कट करने के बाद आपको क्या करना है, उसको इक्वली फोल्ड करना है। आपको अंदर बराबर एक मिडल लाइन आनी चाहिए, तो आपको वो जो तीनों स्ट्रिप है उसको इक्वली फोल्ड करना है, जैसे उन्होंने किया है। आपको बुक में दिख रहा होगा, यस, वैसे ही आपको तीनों स्ट्रिप को इक्वली फोल्ड करना है। आफ्टर फोल्डिंग, फोल्ड ऑल द 3 स्ट्रिप्स ऑफ द पेपर फ्रॉम द सेंटर। इंसर्ट 1 स्ट्रिप ऑफ द पेपर ऑन द अदर एज शोन इन द पिक्चर। स्ट्रिप को इक्वली फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, तो आपको एक स्ट्रिप के अंदर दूसरी स्ट्रिप को लगाना है, जैसे उन्होंने पिक्चर में लगाया है। जैसे उन्होंने ग्रीन स्ट्रिप के अंदर रेड स्ट्रिप को लगाया हुआ है, वैसे ही आपको आपके पहले स्ट्रिप के अंदर दूसरे स्ट्रिप को लगाना हुआ है। देन टेक द 3rd स्ट्रिप ऑफ द पेपर एंड इंसर्ट इट इन एनी ऑफ द 2 स्ट्रिप टेक बिफोर। फिर आपको क्या करना है, आपने पहले स्ट्रिप के अंदर दूसरी स्ट्रिप को लगाया, फिर आपको जो दूसरी स्ट्रिप हमने जो लगाई है उसके अंदर आपको 3rd स्ट्रिप को लगाना है, जैसे उन्होंने पिक्चर में दिखाई दिया हुआ है वैसे ही। तो आपको क्या करना है, जो पहले ग्रीन वाली स्ट्रिप उन्होंने ली है उसके अंदर उन्होंने रेड वाली स्ट्रिप को डाला है, फिर उन्होंने रेड वाली स्ट्रिप के अंदर
उन्होंने येल्लो कलर की जो स्ट्रिप है उसको अंदर डाला है, तो आपको एच शेप दिख रहा होगा, यू कैन सी, यस, तो आपको भी वैसे ही शेप आना चाहिए. देन प्लेस ऑल थ्री स्ट्रिप इन अ ट्रायंगुलर फॉर्म एज शोन इन द पिक्चर. फिर आपको वो जो स्ट्रिप है उनको ट्रायंगुलर शेप में डालना है. तो आपको कैसे डालना है, आपने ग्रीन स्ट्रिप के अंदर रेड स्ट्रिप को डाला, फिर रेड स्ट्रिप के अंदर येल्लो स्ट्रिप को डाला, फिर आपको येल्लो जो स्ट्रिप है वो फिर से आपको ग्रीन स्ट्रिप के अंदर डालना है, जैसे आपको दिख रहा है पिक्चर में, यस. फिर आपको एक ट्रायंगल शेप मिलेगा. ट्रायंगल शेप मिलने के बाद आपको क्या करना है, पुल द स्ट्रिप ऑफ द पेपर फ्रॉम द एंड एंड ब्रिंग देम फोल्ड पार्ट एट द सेंटर एज शोन इन द पिक्चर. फिर आपको हर एक स्ट्रिप का जो नीचे का साइड है, जो ओपन साइड है दोनों, वो आपको खींचना है. तीनों स्ट्रिप का अगर नीचे का पार्ट आप खींचोगे तो आपको एक छोटा वाला ट्रायंगल मिलेगा, जहाँ पे तीनों जो ऊपर वाले शेप है वो एक साथ आएंगे, आपको जैसे पिक्चर में दिख रहा है. वेरी गुड. सो उनके जो सेंटर पार्ट है वो इक्वली और सब जुड़ जाएंगे एक साथ. आफ्टर दैट यू हैव टू डू, नाउ पेस्ट अ स्टिक बिलो एट द सेंटर पॉइंट ऑफ द थ्री स्ट्रिप्स एट शोन इन द पिक्चर. जब आपके तीनों जो पार्ट से जब सेंटर में आएंगे तो आपको क्या करना है, स्टिक लेनी है. स्टिक लेने के बाद आपको वो सेंटर के नीचे से स्टिक करनी है. स्टिक करने के लिए आपको ग्लू यूज करना है. तो आपका जो फैन है, नाउ योर पेपर फैन ट्विस्टर इज रेडी. जो आपका ट्विस्टेड पेपर फैन है वो रेडी हो जाएगा. यू कैन सी द पिक्चर. सो आपको ये जो 6-7 स्टेप उन्होंने दिए हैं वो आपको फॉलो करने. तो आपको क्या करना है, आपको पेपर से स्ट्रिप कट करने हैं, तीन अलग अलग कलर से पेपर से कट करने हैं. फिर आपको एक स्ट्रिप के अंदर दूसरे स्ट्रिप को डालना है, उसको इक्वली फोल्ड करके वो एक स्ट्रिप के अंदर दूसरे स्ट्रिप को डालना है. देन थर्ड स्ट्रिप यू हैव टू पुट. फिर आपको वो स्ट्रिप को ट्रायंगुलर शेप में लाना है. फिर आपको स्ट्रिप के नीचे वाले हिस्से को खींचना है, यानी आपका सेंटर एक साथ आना चाहिए. सेंटर एक साथ आने के बाद आपको एक स्टिक लेके वो सेंटर के नीचे से आपको स्ट्रिप करनी है. सो आपका जो फैन है, पेपर फैन ट्विस्टर, वो रेडी हो जाएगा. सो ये जो स्टेप है ये हमने देख लिए. सो आई विल रीड आउट फॉर यू. सो फर्स्ट स्टेप इज टेक डिफरेंट कलर स्ट्रिप ऑफ योर चॉइस. हियर वी हैव टेक येलो, ग्रीन एंड रेड. Then fold all three strips of paper from the center. Insert one strip of the paper on the other as shown in picture. Then take the third strip of the paper and insert it in any of the two strips taken before. Then place all three strips in a triangular form as shown in the picture. Then pull the strip of the paper from the end and bring the fold part at the center as shown in the picture. Now paste a strip below at the center point of the three strips as shown in the picture. Now your paper fan twister is ready. So यहाँ पे उन्होंने फोटो के साथ आपको स्टेप बता के वो क्लियर किया है. या तो आप ये वाला फॉलो कर सकते हो, नहीं तो जो भी अब आपको मैं वीडियो दिखाने वाली हूँ, कौन से मटेरियल यूज़ करने वाले और कौन से कैसे हम स्टेप वाइज प्रिपेयर करने वाले, थोड़ा आइडिया मैंने मेरी तरफ से लगाया हुआ है. बुक का थोड़ा हार्ड है इसलिए मैंने मेरी तरफ से भी आइडिया लगाया हुआ है. या तो आप वो फॉलो कर सकते हो या तो जो बुक में दिया है वो फॉलो कर सकते. इसके लिए आपको मटेरियल क्या क्या चाहिए, कलर पेपर, थ्री कलर पेपर, फिर स्केल पेंसिल. वो पेंसिल से आपको लाइन ड्रॉ करनी है और फिर वो स्ट्रिप्स को कट करना है. फिर आपको वो स्ट्रिप्स को फोल्ड करना है. फिर वो स्टिक को चिपकाने के लिए आपको ग्लू की ज़रूरत है. कट करने के लिए आपको सीजर की ज़रूरत है. सो जो जो मटेरियल और जो जो स्टेप आपको फॉलो करनी है और चाहिए वो अभी मैं आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ. सो जस्ट हैव लुक ऑन द वीडियो. सो लेट. तो बच्चों आपको ये जो थ्री कलर्स के पेपर्स है वो आपको लेने हैं. फिर इसको आपको स्ट्रिप में कट करना है. तो स्ट्रिप में कट करते समय आपको सब पेपर को एक साथ लाना है. फिर उसके बाद आपको स्केल लेनी है और पेंसिल लेनी है. स्केल और पेंसिल लेने के बाद आपको साइड में स्ट्रिप बनाना है. तो अगर आपको थोड़ा मोटा वाला स्ट्रिप चाहिए तो आप मोटा लिख सकते हो, अगर आपको छोटा चाहिए तो आप छोटा ले सकते हो. तो मैंने यहाँ मीडियम साइज लिया है. फिर उसको मैं ड्रॉ करने वाली हूँ. तो मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ की है, आपको दिख रही है. फिर वो तीनों पेपर को इक्वल करना है आपको. जो तीनों कलर का है वो तीनों पेपर को आपको इक्वल करना है. आपको दिख रहा है तीनों पेपर, यस. फिर वो तीनों पेपर को आपको एक साथ ही कट करना है. तो यहाँ पे मैं कट करने के लिए आपको सीजर की जरूरत है.
आप अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हो कट करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने मेरे तीनों स्ट्रिप्स कट किए हैं, तो आपको दिख रहा है तीनों स्ट्रिप्स, वेरी गुड। अभी आपको क्या करना है, तीनों स्ट्रिप्स को आपको इक्वली बेंड करना है। तो कैसे, ये स्ट्रिप्स है, आपको दोनों को ऐसे रखना है और प्रेस करना है, तो आपको ऐसा शेप मिलेगा। तो एक किया, फिर वी विल डू सेकेंड वन, फिर सेकेंड वन वी हैव डन, देन वी विल डू थर्ड वन, देन थर्ड वन वी विल। सो यहाँ पे मेरे तीनों स्ट्रिप रेडी। अभी आपको क्या करना है, एक स्ट्रिप लेनी है और दूसरी स्ट्रिप है तो जो पहली स्ट्रिप हमने ली है उसके अंदर डालना है, जैसे लाइक दिस किया और थोड़ा आगे लेना है, बीच में है, तो आपको ऐसा स्ट्रिप शेप मिलेगा, गॉट इट। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, दूसरा लेना है और फिर वो दूसरा आपको इसके अंदर डालना है, नाफ यू हैव टू पुट दिस ऑरेंज पेपर अंडर दिस पिंक पेपर। तो आपको ऐसा शेप मिलेगा। ये शेप मिलने के बाद अभी आपको क्या करना है, तो ये जो है ये आपको इसके नीचे से डालना है, ऑरेंज पेपर आपको येलो पेपर के एक पेपर के नीचे से डालना है। देखना ये यहां से बाहर नहीं निकलना चाहिए। डालने के बाद आपको हर एक पेपर को खींचना है ऐसे, आपको खींचना है तो आपको ऐसा शेप मिले। तो यहां पे आपका जो फैन है वो रेडी है, तो आपको दिख रहा है, यस और नो, आपको दिख रहा है, यस। तो अभी आपको क्या करना है, इसके नीचे आपको स्ट्रिप को चिपकाना है। तो आपको क्या करना है, ये साइड में रखना है, आपको एक पेपर लेना है उसे आपको सर्कल में फोल्ड करना है, सर्कल में फोल्ड करने के बाद आपको उसको ग्लू लगाना है। तो यहां पे मैं ग्लू लगा रही हूं, ग्लू लगाने के बाद उसको फिर से रैप यानी फोल्ड करना है और फिर आपको थोड़ी देर उसको सुखाना है। तो आपका स्टिक ऐसे रेडी हो जाएगा, आपको दिख रहा है, वेल। उसके बाद आपको क्या करना है, आपने जो ये बनाया था इसको लेना है आपको, ऐसा स्टेप होने के बाद आपको इसके अंदर ये स्टिक को पेस्ट करना है। तो पेस्ट करने के लिए आपको ग्लू लगाना है, तो इसके अंदर मैं ग्लू डालने वाली हूँ। ग्लू डालने के बाद आपको ये जो स्टिक आपने बनाई है इसके अंदर प्लेस करनी है, प्लेस करने के बाद आपको उसको सुखाना है। सुखाने के बाद आपको सब सीधा करना है, फिर से जितने भी पार्ट्स आपको सिमिलर मिले वो आपको सीधा करना है। तो यहाँ पे आपका रेडी हो गया है, तो आपको दिख रहा है आपको दोनों जो कलर्स है वो सिमिलर आने चाहिए। देखो दोनों जो भी पेपर्स है वो सब सिमिलर आने चाहिए। तो आपका ट्विस्टर वन ऑफ ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर रेडी हो गया है। आई होप यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू प्रिपेयर ट्विस्टेड आउट ऑफ पेपर with help of all this material by looking at this video. तो जो वीडियो अभी मैंने दिखाया है उससे आपको मालूम पड़ा होगा कैसे हमें पेपर फैन बनाना है।
सो बच्चों आपको ये वीडियो और ये मटेरियल देख के आपको एक पेपर फैन बनाना है, आपको ट्विस्टेड आउट ऑफ अ पेपर आपको बनाना है. सो यू हैव टू मेक अ पेपर फैन. सो नाउ लेट अस रिवाइज व्हाट वी हैव लर्न इन टुडेज लेक्चर. सो इन टुडेज लेक्चर वी हैव लर्न अबाउट ट्विस्टर आउट ऑफ पेपर वेयर वी हैव सॉ वेरियस टाइप्स ऑफ शेप्स वेरियस टाइप्स ऑफ थिंग्स टू प्रिपेयर अ ट्विस्टेड आउट ऑफ पेपर. Then we have saw what are materials like we require to make this paper fan. Like we require color papers, glue, stick, scissor, pencil, scale. Then we have saw the steps like first we have to cut the strips. Then we have to fold all the strip equally. Then we have to place each strip inside other strip. We have to form a triangular shape. Then we have to pull down all the down part of each and every strip. After that we have to stick a stick at the paper below the paper. We have to stick that stick below the paper and then our paper fan is ready. So this all step and this all material we have used to prepare a paper fan. So let us revise what we have done by looking at the video. So फिर से आपको वो हमने कैसे बनाया है पेपर फैन वो रिवाइज करने के लिए मैं फिर से आपको वीडियो दिखाने वाली हूँ. इन शॉर्ट आपको वो वीडियो को गो थ्रू करना है. सो जस्ट हैव लुक ऑन दैट वीडियो. इट्स एन होमवर्क टाइम. सो द होमवर्क इज तो अभी आपका होमवर्क है यू हैव टू मेक ट्विस्टर आउट ऑफ अ पेपर. तो आपको ये जो पेपर फैन है वो आपको प्रिपेयर करना है. प्रिपेयर करने के बाद ये पेपर फैन बनाने के बाद आपको इसका फोटो खींच के मुझे भेजना है. आफ्टर मेकिंग दिस पेपर फैन यू हैव टू क्लिक द फोटो एंड यू हैव टू सेंड टू मी. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट. थैंक यू स्टूडेंट.